So in this year, they asked total 6 questions from this part, and 2 questions are of number 1 and 4 questions are of number 2. So this time weightage is of 10 marks. So let us begin with our discussion. First question is of 1 mark. Consider the following group under matrix multiplication H, which is given by the collection of all such matrices whose diagonal entries are 1, lower diagonal entries are 0, and upper diagonals are arbitrary real number. Then the center of a group is isomorphic to. So they have given a group and they're asking about the center of this group. So let us begin with this. Definition of center is given by collection of all those elements of H which commutes every element of the group. यानी कि H के सेंटर में वो सारे एलिमेंट आएंगे जो H के हर एक एलिमेंट से कम्यूट करेंगे. तो आप चाहे तो इस फॉर्म में या फिर इसको क्लोज फॉर्म में भी लिख सकते हैं. दैट इज कलेक्शन ऑफ ऑल दोज एलिमेंट ऑफ H सच दैट दिस एलिमेंट शुड कम्यूट विद एवरी एलिमेंट ऑफ H. दैट इज आई एम कॉलिंग दिस एलिमेंट टू बी ए. दिस ए ऑफ बी इज इक्वल टू बी ऑफ ए for every b belongs to H. So this is the basic definition for center. Easily solve कर सकते हैं. So we have a 1 p q 0 1 r 0 0 1 and let b be any arbitrary matrix of H. So I am assuming it to be 1 some p1 q1 0 1 r 1 0 0 1. This should be equal to 1 P1, Q1, 0, 0, R1, 0, 0, 1, and multiply with 1PQ, 0, 1R, 0, 0, 1. इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं. सो वी विल गेट कलेक्शन ऑफ ऑल सच ए बिलोंग्स टू एच फॉर विच दिस कंडीशन होल्ड्स. सो दिस कंडीशन इज नथिंग बट अगर आप इनको मल्टीप्लाई करोगे एंड दिस टू मैट्रिसेस आर सेम इफ एंड ओनली इफ देयर करस्पॉन्डिंग एंट्री इज सेम. फर्स्ट एंट्री आ जाएगी आपके पास 1, देन दिस इज 0, दिस इज 0, दिस इज 1, 1, 0. दिस एंट्री विल बी 1 टाइम्स पी वन, दिस शुड बी 1, दिस इज 1 टाइम्स पी वन प्लस पी टाइम्स 1 प्लस 0, दैट इज पी प्लस पी वन. दिस एंट्री इज क्यू वन प्लस R1 plus Q and this entry is nothing but your 0 R1 plus R. So this entry is R. So this is your left hand matrix and right hand matrix is 1 0 0 1 0. This entry is 1, this entry is P1 plus P and this entry is Q plus P1 R plus q1 and this entry is r plus r1. So this is just simple matrix multiplication. These two matrices are same if and only if the corresponding entry is same. You can check all the diagonal and lower diagonal entries are same. So if this matrix are same if and only if this entry is similar to this entry. But p and p1 are real number and real number always commute with respect to addition. So this entry is similar to this entry. Similarly r plus r1 and r 1 plus r both are same. So we have this entry is similar to this entry, but in this entry this is q1 plus q and here we also have q plus q1, so they both are same. So we should have pr1 should be equal to p1r. That is p1r, this should be equal to pr1, but we are seeking for those element which commute with every element. So we have restriction on these entry, but we don't have any restriction on the entries of from b. So we can only impose in restriction on these entries. So these two quantities are same if and only if we choose p is equal to 0. So this will imply my r should be 0. And this is also if and only if case, because this is true for every r1 and for every p1. So the center of this is given by, the center is 1, 0, q, because there is no restriction on q, 1 0 0 0 1, where q belongs to
real number. So this is my center. Now they are not asking about the exact center, say they are asking for the center is exactly isomorphic to which of the following group. Solve कर सकते हैं. एंड अगर आप लोगों ने हमारा लेक्चर देखे हैं तो वहाँ पर हम लोगों ने एक ग्रुप डिस्कस करा है, दिस ग्रुप इज नथिंग बट द हाइजेनबर्ग ग्रुप. एंड जो मैंने डिस्कस कराया था वो आपको जो एंट्रीज हैं वो किसी फाइनाइट फील्ड से पिक कराई थी, यहाँ पर जो आपकी एंट्रीज हैं वो रियल फील्ड से हैं. नाउ वी हैव टू फाइंड दिस जेड एस एच आइसोमॉर्फिक टू विच ऑफ द फॉलोइंग ग्रुप. लेट अस डिफाइन, लेट एफ इज डिफाइंड फ्रॉम Z of H2 R plus. यहाँ पर काफ़ी सारे मिस्टेक आप कर सकते हो क्योंकि ये जो आपको ग्रुप है आपको कुछ कुछ इस टाइप से दिख रहा होगा कि इसके अंदर कोई भी जीरो एलिमेंट नहीं है, बट यहाँ पर आपके पास जैसे फर्स्ट ऑप्शन हो गया तो यहाँ पर R माइनस जीरो है, तो कुछ लोग सोचते हैं कि यहाँ पर जीरो नहीं है तो यहाँ पर भी जीरो नहीं होना चाहिए, बट दिस ग्रुप इज विद मल्टीप्लीकेशन एंड दिस ग्रुप मे बी विद सम अदर ऑपरेशन. सो वी नीड टू फाइंड सम होमोमॉर्फिज्म विच आर आइसोमॉर्फिज्म और वन वन ऑन टू होमोमॉर्फिज्म. सो वी आर डिफाइनिंग अ मैप एफ फ्रॉम जेड एस टू आर प्लस. दिस इज गिवन बाय एफ ऑफ ए इज इक्वल टू क्यू, वेयर ए इज द एलिमेंट ऑफ दिस जेड एच. नाउ वी नीड टू वेरीफाई वेदर दिस मैपिंग इज वन वन ऑन टू और होमोमॉर्फिज्म. फॉर होमोमॉर्फिज्म एफ ऑफ ए इन टू बी, बिकॉज द ऑपरेशन इन लेफ्ट साइड, द ऑपरेशन इज हेयर इज मल्टीप्लीकेशन, सो एफ ऑफ ए बी दिस शुड बी इक्वल टू एफ ऑफ ए plus f of b. So we need to verify whether this mapping is a homomorphism or not. F of ab का मतलब क्या है, आप दोनों मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करो 1 0 0 0 1 0, से दिस इज p1, दिस इज 1, दिस इज 0, एंड हियर 1 0, दिस इज से p2, 0 1 0, दिस इज 0 0 0 1. So this matrix is A matrix and this matrix is B matrix. अगर आप इन दोनों को सॉल्व करोगे तो यू विल हैव एफ ऑफ 1 0 पी प्लस पी वन प्लस पी टू 0 1 0 0 0 1. एंड आप एफ ऑफ ए को कहाँ मैप करो, क्यू पर, यानी कि जो ए आपका मैट्रिक्स है 1 0 क्यू 0 1 0 0 0 1 टाइप का मैट्रिक्स है. तो अब यहाँ जो मैपिंग आपने डिफाइन करी है 1 0 0 0 1 0 Q 0 1, this matrix is going to entry Q. So under F this element will go to P1 plus P2, because this entry is P1 plus P2, and P1 is nothing but the image of A plus this P2 is image of B. That means this mapping is a homomorphism. Whether this mapping is 1 1 or on 2, क्लियरली दिस मैपिंग इज ऑन टू, बिकॉज यहाँ पर अगर आप कोई भी एलिमेंट पिक करोगे कोडोमेन में तो आप हमेशा उसके करस्पॉन्डिंग एक प्री इमेज बना सकते हैं. ये चीज नोट कर लो एंड ट्राई करना कि आप जितना भी कॉन्सेप्ट है उसको अच्छे से सीख लो. क्लियरली दिस एफ इज ऑन टू. ऑन टू के लिए आप क्या दिखा दो, फॉर एवरी एलिमेंट इन कोडोमेन देर शुड एग्जिस्ट अ प्री इमेज फॉर दैट एलिमेंट. लेट वाई बी एनी एलिमेंट ऑफ R plus. So we can always find the perimage for this Y. Make A to be 1 0 0 0 1 0 Y 0 1. So this capital A is the perimage of Y. If you see this F of A, this is nothing but the Y. So for every element Y, you can always find a perimage. So this mapping is onto. Now you can easily verify this mapping is 1 1 always. This mapping is 1 1 also. 1 1 के लिए आपके पास बहुत सारे तरीके हैं, या तो आप कर्नल फाइंड कर सकते हैं या फिर आप डेफिनेशन से जा सकते हैं. आप कोई भी दो डिस्टिंग एलिमेंट लोगे उनकी इमेजेस हमेशा डिस्टिंग मिलेगी. तो मैं कर्नल वाले तरीके से चले जाता हूँ. अगर मैं कर्नल को ये शो कर दूंगा कि कर्नल इज ओनली द आइडेंटिटी एलिमेंट, देन आई एम डन. सो कर्नल इज कलेक्शन ऑफ ऑल दोज एलिमेंट ऑफ डोमेन ग्रुप, दिस इज ए कलेक्शन ऑफ ऑल दोज एलिमेंट फ्रॉम डोमेन ग्रुप विच गोज टू आइडेंटिटी अंडर द गिवन मैप एफ. सो दिस आइडेंटिटी शुड बी इन आर प्लस, एंड आर प्लस की आइडेंटिटी 0, सो दिस इज 0, एंड एफ ऑफ ए इज नथिंग बट योर क्यू, सो दिस क्यू इज
0. So you have one restriction that q is 0. So this kernel f is nothing but you're simply 1 1 1 0 0 0 0 0 0. So your kernel is identity element in this ZH. So kernel f is identity if and only if the mapping is 1 1. And those who have proved this lemma, so they are fine, but for those who have not done earlier, they can also prove this. The mapping is 1 1 if and only if kernel of f is identity for homomorphism. And ye sari cheeze aap linear algebra mein bhi padhte ho and model algebra mein bhi padhte ho. So from here we can conclude that this group is isomorphic to R plus, and this is of single correct quotient. But अगर किसी ने गलती से ये ग्रुप भी टिक करा है तो दिस इज ऑल्सो ट्रू. अगर आपने हमारे लेक्चर देखे तो मैंने आपको वहां पे बताया है कि जो R प्लस होता है वो हमेशा आइसोमॉर्फिक बताता है R n अंडर एडिशन. यानी कि ये ग्रुप और ये ग्रुप हमेशा आइसोमॉर्फिक होता है एज अ ग्रुप अंडर एडिशन. यहां पर जो कॉन्सेप्ट यूज होता है वो वेक्टर स्पेस का होता है. आप ये देखते हो कि ये दोनों के दोनों जो ग्रुप है एज अ वैक्टर स्पेस आइसोमॉर्फिक है ओवर द फील्ड क्यू. तो वहां से कंक्लूड करते हो कि आर और आर एन हमेशा आइसोमॉर्फिक है. इस टाइप का क्वेश्चन एक गेट में भी पूछा गया था, तब भी उन्होंने सिंगल करेक्ट माना था. तो वहां पर भी गेट में तो वैसे भी सिंगल करेक्ट होते हैं, तो वहां पर सिर्फ एक ऑप्शन ट्रू था. बट यहाँ पर चांसेस है, भाई ये नहीं कह रहा एग्जैक्ट कि आईआईटी वाले दोनों आंसर निकालेंगे, बट चांसेस हैं अगर आप क्लेम करोगे तो वो इस आंसर को भी ट्रू मान सकते हैं. सो दिस इज ऑल्सो ट्रू आंसर एंड दिस क्वेश्चन इज ऑल्सो have been asked in TIFR exam 2019 I guess. So question अच्छा था, conceptual question था, जिनको चीजें याद है वो directly कर सकते हैं, but आपका main काम था homomorphism बनाना. So this was of 1 mark. Now let us come to the question number 2 of model algebra. The question is let S1 is equal to Z belongs to C. S1 is equal to Z belongs to C such that mod of Z is equal to 1. This S1 is known as unit circle. यानी कि इसमें वो सारे complex number आते हैं जिनकी modulus value 1 है. Be the circle group under multiplication. This is group under multiplication. And iota is equal to square root of minus 1. Then the set. The set S is equal to theta belongs to R. The group generated by e to the power iota 2 pi theta is infinite. तो ये जो direct question है complex group की property पर, अगर आप वो property पढ़ के गए हैं तो इस question को करने में hardly आपको 10 second लगेंगे, and अगर आप नहीं भी पढ़ के गए हैं तो भी आप इस question को easily attempt कर सकते हो. आपसे ये पूछ रहे हैं कि S में वो सारे theta आ रहे हैं जिनके लिए जो एक ग्रुप है ये हमेशा इनफाइनाइट ग्रुप है. तो अगर आपको कॉम्प्लेक्स नंबर की प्रॉपर्टी याद है, वहां पे आपने एक चीज पढ़ी थी, अगर आप कोई भी एलिमेंट लेते हैं से जेड इज इक्वल टू आर ई टू द पावर आयोटा थीटा, दिस इज द पोलर रिप्रेजेंटेशन व्हेन योर जेड इज नॉन जीरो. एंड आप ग्रुप भी अज्यूम करते हैं सी स्टार डॉट. तो दिस इज कलेक्शन ऑफ ऑल नॉन जीरो कॉम्प्लेक्स नंबर. सो दिस जेड इज इक्वल टू आर ई टू द पावर आयोटा थीटा इज मीनिंगफुल. सो दिस जेड इज ऑफ फाइनाइट ऑर्डर. Z is of finite order if and only if R is 1, where R represents the modulus value of Z, and this theta is rational multiple of 2 pi. This theta is rational multiple of 2 pi. तो ये तो उनके लिए जिनको प्रॉपर्टी याद है. अगर जिनको प्रॉपर्टी याद नहीं है उनको एग्जाम में कैसे अप्रोच करना है आप ऐसे करके देख सकते हैं. दिस थीटा बिलोंगिंग टू रियल नंबर, सो पिक एनी थीटा. लेट थीटा टू बी से स्क्वायर रूट ऑफ 2. अगर आप ये पिक करते हैं तो इसके लिए ग्रुप जनरेटेड बाय दिस एलिमेंट देखते हैं. दिस एलिमेंट इज नथिंग बट ई टू द पावर 2 पाई रूट 2. तो इससे जनरेटेड मतलब क्या होता है, अगर आप अल्फा से जनरेटेड कोई भी ग्रुप लेते हैं, दैट मीन्स अल्फा अल्फा स्क्वायर अल्फा क्यूब अप टू सो ऑन, तो आपके पास अल्फा को आप जितनी बार ऑपरेट करा सकते हैं वो सारी की सारी पावर्स आ जाती है. तो इस ग्रुप के पास कितना आएगा, ई टू द पावर 2 पाई आयोटा रूट 2,
e to the power 4 pi iota root 2 e to the power 6 pi iota root 2, ये सारे एलिमेंट आते जाएंगे अगर आप जनरेट कराएंगे तो आपके पास ये सारी की सारी वैल्यूज आती जाएंगी. एंड आपको पता है e टू द पावर 2 पाई आयोटा थीटा या फिर e टू द पावर जो आयोटा थीटा आप लिखते हो दिस नथिंग बट द कॉस थीटा प्लस आयोटा साइन थीटा. सो दिस वैल्यू इज इक्वल टू 1 क्योंकि ये एक्सप्रेशन आपका तभी टर्मिनेट होगा जब आपके पास आइडेंटिटी मिलेगा, अदरवाइज ये कभी टर्मिनेट नहीं होगा. आप देख सकते हो यहाँ e की पावर 2 पाई आयोटा इंटू रूट 2 है तो ये क्वांटिटी आपकी बढ़ती हुई जा रही है. तो ये क्वांटिटी आपकी तभी टर्मिनेट होगी जब आपको आइडेंटिटी मिलेगा. और ये e टू द पावर आयोटा थीटा इज 1 इफ एंड ओनली इफ थीटा इज 2 पाई के, वेयर k इज z. तो ये 2 पाई k है बट यहाँ पर आपके पास जो एलिमेंट है वो रूट 2 है. तो आपका जो ये एक्सप्रेशन है कभी खत्म नहीं होगा. अगर आप कोई भी एक इरेशनल पिक करेंगे तो उसके करस्पॉन्डिंग आपके पास हमेशा एक इनफाइनाइट ग्रुप जनरेट होगा. तो आपने इस थीटा को रूट टू पिक करा है, आप कोई सा भी इरेशनल पिक कर सकते हैं, उसके करस्पॉन्डिंग हमेशा आपको इस सेट में इनफाइनाइट एलिमेंट मिलेंगे. एंड वी हैव अनकाउंटेबली मैनी इरेशनल इन रियल लाइफ. तो आप रूट टू के अलावा कोई भी आर्बिट्री इरेशनल पिक करोगे तो जो e की पावर आयोटा थीटा है आप इसको ऑपरेट कराते जाओगे तो जो पावर है वो कभी भी 2 पाई के की फॉर्म में नहीं आएगी. सो दिस क्वांटिटी इज नॉन टर्मिनेटिंग क्वांटिटी. सो दिस ग्रुप इज इनफाइनाइट फॉर एवरी रैशनल. अगर आप रैशनल पिक करोगे तो उसका ऑर्डर फिक्स हो जाएगा, ये आप चेक कर सकते हो. अगर आप थीटा को 2 पुट करके देखोगे या 3 पुट करके देखो या कोई भी 1/2 टाइप का पुट करके देखो तो ये जो है सेट है आपका ये फाइनाइट हो जाएगा. सो दिस इज अगेन अ गुड क्वेश्चन. इसमें आंसर हो जाएगा आंसर डी अनकाउंटेबल. द सेट इज अनकाउंटेबल बिकॉज इफ यू पिक एनी इरेशनल देन यू गेट द सेट टू बी इनफाइनाइट. नाउ लेट अस कम टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर दिस क्वेश्चन इज ऑफ 2 मार्क्स एंड दैट वी हैव डिस्कस्ड अर्ली प्रीवियस. This was of also 2 marks. In this question, they have given that f is equal to omega belongs to c such that omega to the power 2020 is equal to 1. अब जब भी जेएम का एग्जाम दोगे तो उसमें हमेशा जैसे 2019 में एग्जाम दो या 18 में दो, जो भी ईयर होता है मोस्टली एक क्वेश्चन उस ईयर से रिलेटेड आता है. सो इन दिस टाइम दे हैव ऑल्सो मैंशन 2020. लेट f इज इक्वल टू ओमेगा बिलोंग्स टू कॉम्प्लेक्स नंबर omega to the power 2020 is 1. Consider the group g is equal to z omega z 0 1 where omega belongs to f and z belongs to c. And let h is the group of the form 1 z 0 1 where z belongs to c. Under matrix multiplication, then the number of cosets of h and g, number of cosets of h in g. cosets का मतलब होता है कि आपको ऑर्डर बताना है g by h का. तो ये g by h आपका ग्रुप भी बन जाएगा क्योंकि h आपका नॉर्मल सब ग्रुप होता है. तो ये आप प्रूव कर सकते हो क्योंकि जो मैंने g by h लिखा है दिस इज मीनिंगफुल इफ एंड ओनली इफ दिस h इज नॉर्मल, अदरवाइज दिस इज नोन एज cosine. तो g by h को आप लिख सकते हो इस फॉर्म में सच दैट g belongs to capital G. So this is the representation with respect to multiplication. G by h is equal to g into h where g belongs to capital G. So this is the basic representation. अगर ये ग्रुप बन जाए तो आप ऑर्डर वर्ड मेंशन कर सकते हो. सो अगेन यू हैव टू मेथड टू सॉल्व सच काइंड ऑफ प्रॉब्लम्स. एक तो आप इसको जनरल तरीके से जा सकते हैं एंड अनदर वन इज द होमोमॉर्फिज्म. तो अगर जिन्होंने हमारे लेक्चर देख रखे हैं वहाँ पर मैंने इस टाइप के ग्रुप आपको बताए हैं, जो ये h होता है ये आपका नॉर्मल सब ग्रुप बनेगा, तो आप इसको होमोमॉर्फिज्म से भी लिंक कर सकते हो. देखिए जो आपने पढ़ा हुआ है एग्जैक्टली वो कभी भी एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा बट उससे रिलेटेड चीज़ें आएंगी, आपको थोड़ा सा एनालाइज करना होगा. तो पहले बेसिक तरीके से देखते हैं कि आपको किस तरीके से अप्रोच करना है, देन उसके बाद होमोमॉर्फिज्म से जाएंगे. जी बाई एच इज द कलेक्शन ऑफ ऑल जी एच वेयर जी बिलोंग्स टू कैपिटल जी. नाउ ऑब्जर्व जस्ट वन थिंग, अगर आप इस जी को वेरी कराइए कोई भी यहाँ से एलिमेंट पिक करते हैं, सी दिस इज ओमेगा जेड जीरो वन
वेयर एफ इज बिलोंगिंग टू कैपिटल एफ, एंड एच आपका किस टाइप का एलिमेंट है? एच में आ रहा है आपका 1 0, दिस एलिमेंट इज से जेड वन, दिस इज, और से दिस इज जेड, दिस इज जेड, वेयर ओमेगा बिलोंग्स टू एफ एंड जेड कॉमा जेड वन आर बिलोंगिंग टू कॉम्प्लेक्स नंबर. अगर आप इनका मल्टीप्लीकेशन देखेंगे तो आपके पास ये एक कोसेट बनेगी, क्योंकि आपने इस जी को एक एलिमेंट पिक करा है. तो आपके पास आ जाएगा यहाँ पे ओमेगा, दिस इज जीरो, दिस इज वन, एंड दिस इज ओमेगा जेड प्लस जेड वन. नाउ यू कैन चेक, दिस इज द एलिमेंट ऑफ दिस जी, बिकॉज फर्स्ट एंट्री इज ओमेगा, दिस इज जीरो, दिस इज वन, एंड दिस ए वन टू एंट्री इज अ कॉम्प्लेक्स नंबर, सो दिस इज अ कॉम्प्लेक्स नंबर. सो अगर आपने एक पिक करा है तो आपके पास एक एलिमेंट आएगा. अगर आप जी को कोई दूसरा एलिमेंट पिक कीजिए, यहाँ पर आप ओमेगा को वेरी करा सकते हैं, ओमेगा स्क्वायर पिक करते हैं. सो दिस इज ओमेगा स्क्वायर एंड दिस एंट्री इज जीरो, दिस एंट्री इज से जेड वन, दिस एंट्री इज वन, एंड इसको मल्टीप्लाई कराइए आप एच के साथ. अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे अगेन यू विल हैव जेड वन ओमेगा, सॉरी दिस इज जेड ओमेगा स्क्वायर प्लस जेड वन. इस टाइप के आपके पास एलिमेंट बनते जाएंगे. तो अब जैसे जैसे इस ओमेगा को चेंज कराएंगे वैसे वैसे आपके पास एलिमेंट चेंज होते जाएंगे. एंड आप चेक कर सकते हैं ये सारी कोसेट डिस्टिंक्ट है, क्योंकि आपका ये एलिमेंट जो है वो डिस्टिंक्ट है. अब बात करते हैं इस सेट की. तो सेट इज इंपॉर्टेंट, इस एफ सेट को समझते हैं. सेट ऑफ ऑल कॉम्प्लेक्स नंबर सच दैट ओमेगा टू द पावर 2020 इज इक्वल टू 1. सो दिस सेट इज नथिंग बट द 2020th रूट ऑफ यूनिटी. अगर आप लिखते हो एक्स क्यूब इज इक्वल टू 1, यानी कि आप उसका थर्ड रूट ऑफ यूनिटी फाइंड करते हो. अगर आप लिखते हो एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू 1, देन यू जनरली फाइंड द सेकेंड रूट ऑफ यूनिटी. अगर आप एक्स क्यूब बराबर 1 लिखते हो तो आप लिखते हो थर्ड रूट ऑफ यूनिटी. सो दिस इज नथिंग बट द कलेक्शन ऑफ 2020th रूट ऑफ यूनिटी, एंड ये आपकी कॉम्प्लेक्स पे डिफाइन है. आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, ओमेगा बिलोंग्स टू सी सच दैट ओमेगा टू द पावर 2020 माइनस 1 इज इक्वल टू 0. सो दिस इज अ पॉलिनोमियल ऑफ ओमेगा ऑफ पावर 2020. सो एवरी पॉलिनोमियल ऑफ डिग्री एन हैज एग्जैक्टली एन रूट्स ऑन कॉम्प्लेक्स नंबर. आप लिख सकते हो एवरी पॉलिनोमियल ऑफ डिग्री एन ऑन कॉम्प्लेक्स नंबर, यानी कि जो आपकी फील्ड है वो कॉम्प्लेक्स नंबर होनी चाहिए. सो एवरी पॉलिनोमियल ऑफ डिग्री एन ऑन कॉम्प्लेक्स नंबर हैज एग्जैक्टली एन रूट्स, यानी कि आपके पास एग्जैक्टली 2020 एलिमेंट होंगे जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे होंगे. दैट मीन्स द कार्डिनलिटी ऑफ इज नथिंग बट 2020. द कार्डिनलिटी ऑफ दिस एफ इज 2020. तो आप इस ओमेगा को ही वेरी करा सकते हैं, क्योंकि आप ये जो आपका यहाँ पर जेड है वो आर्बिट्री एलिमेंट है. तो आप इस एलिमेंट को हमेशा सेम बना सकते हैं फॉर सम जेड एंड जेड वन. बट आपके ये करस्पॉन्डिंग एंट्री अलग है, तो ये आपका एलिमेंट डिस्टिंक्ट होते जा रहे हैं. कुछ लोग ये सोच रहे होंगे कि आप यहाँ पर इस जेड वन को वेरी कराते जाएंगे तो आपके पास नए नए एलिमेंट बन जाएंगे, बट वो कोई आपका न्यू एलिमेंट नहीं होगा. उसको आप इजीली जनरेट कर सकते हैं किसी और से भी. बट आपके ये ओमेगा का डिस्टिंक्ट है तो आपके एलिमेंट हमेशा डिस्टिंक्ट होते हुए जाएंगे. तो ये चीज़ समझ में. इस टाइप से अगर आप ओमेगा को क्या क्या रख सकते हैं, ओमेगा, ओमेगा स्क्वायर, ओमेगा क्यूब, अप टू आप ओमेगा टू पावर 2020 एलिमेंट रख सकते हैं. यानी कि जितने आपके पास इस एफ में एलिमेंट होंगे आप उतने एलिमेंट यहाँ पर वेरी कर सकते हैं. तो आपके पास यहाँ पर 2020 एलिमेंट है, तो आप इस जी के लिए 2020 एलिमेंट पिक करेंगे तो उसके करस्पॉन्डिंग आपको डिस्टिंक एलिमेंट मिलते जाएंगे. सो दिस इज द कोसाइड. सो द कार्डिनलिटी ऑफ जी बाई एच इज एग्जैक्टली 2020. और लेट अस सॉल्व विद द अनदर मेथड. डिफाइन ये चीजें जो आपको होमोमॉर्फिज्म है या प्रैक्टिस करोगे या चीजों को ऑब्जर्व करोगे तभी आप बना सकते हो. अब मैं एक ऐसी होमोमॉर्फिज्म बनाना चाहता हूँ जिसका जो ये एच है वो कर्नल बन जाए, क्योंकि मेरे को जी बाई एच की कार्डिनलिटी फाइंड करनी है. तो मैं एक ऐसी होमोमॉर्फिज्म बनाऊंगा जिसमें जो एच है वो कर्नल का काम करे. तो आपको मैपिंग ऐसी बनानी है जिसमें एच आपका एस पे मैप हो. एफ इज डिफाइंड फ्रॉम जी टू कॉम्प्लेक्स नंबर एंड दिस मैपिंग इज गिवन बाय, यहाँ पर आपके एलिमेंट किस टाइप के, ओमेगा जेड 01. दिस एलिमेंट इज गोइंग टू ओमेगा टू द पावर 2020.
और ठीक है, इसको स्टेप से मैप करते हैं. क्लियरली दिस इज इन कॉम्प्लेक्स और रादर देन इसको मैप करते हैं ओमेगा ओमेगा पर. एफ ऑफ ओमेगा जेड 01 दिस इज गोइंग टू ओमेगा. चेक करते हैं ये होमोमॉर्फिज्म बनेगा या नहीं बनेगा. होमोमॉर्फिज्म के लिए आप क्या कीजिए, यहां पर फॉर होमोमॉर्फिज्म वी शुड हैव एफ ऑफ ए बी दिस शुड बी इक्वल टू एफ ऑफ ए प्लस एफ ऑफ बी. सो दिस इज व्हेन वी आर डीलिंग विद द कॉम्प्लेक्स नंबर विद रेस्पेक्ट टू एडिशन. बट यहां पर मैं सी को सी स्टार डॉट अज्यूम कर रहा हूं क्योंकि जो ये ओमेगा होगा वो हमेशा नॉन जीरो एलिमेंट होगा, क्योंकि जीरो आप कब देख सकते हो, कभी इसको सेटिस्फाई नहीं करेगा. सो दिस इज नॉन जीरो, सो आई एम अज्यूमिंग इट टू बी सी स्टार डॉट. अगर सी स्टार डॉट लोगे तो यहां पर भी आपका जो ऑपरेशन है वो विद रिस्पेक्ट टू मल्टीप्लीकेशन होना चाहिए. चेक कर सकते हो ये होमोमॉर्फिज्म बनेगा. एफ ऑफ ए बी, ए बी को अज्यूम कर लेते हैं, दिस इज ओमेगा वन जेड वन जीरो वन. बी को अज्यूम करते हैं ओमेगा टू जेड टू जीरो वन. सो दिस इज इक्विवेलेंट टू दिस इज ओमेगा वन ओमेगा टू. दिस एंट्री इज जीरो एंड दिस इज जीरो दिस इज वन एंड दिस एंट्री इज ओमेगा वन जेड टू प्लस जेड वन. एंड दिस मैट्रिक्स दिस मैपिंग इज सेंडिंग दिस मैट्रिक्स टू ओमेगा. सो दिस एंट्री इज नथिंग बट योर ओमेगा वन ओमेगा टू एंड ओमेगा वन इज नथिंग बट एफ ऑफ ए एंड ओमेगा टू इज नथिंग बट योर एफ ऑफ बी. सो क्लियरली दिस इज अ होमोमॉर्फिज्म. अगर ये होमोमॉर्फिज्म है तो कर्नल डिफाइन कर सकते हैं. Now let us define the kernel of this homomorphism. Kernel ki definition. Kernel is the collection of all matrices from the domain group whose image under the mapping is identity. Now the identity in C star dot is nothing but your 1. This is 1. So kernel of F is nothing but A belongs to G such that F of A is going to omega. So this omega is going to 1. तो अब kernel F में आपके पास वो सारे एलिमेंट है जिनके लिए ओमेगा की वैल्यू 1 है, तो ओमेगा की वैल्यू 1 पुट कर देते हैं. सो दिस kernel इज नथिंग बट योर H, बिकॉज H इज द कलेक्शन ऑफ ऑल दोज मैट्रिसेस whose diagonal entries आर 1, अपर diagonal entry इज 0 z एंड लोअर diagonal entry इज 0. सो दिस kernel F इज नथिंग बट दिस kernel F. दैट मीन्स दिस kernel इज द नॉर्मल सब ग्रुप ऑफ G, बिकॉज वी हैव स्टडीड इन द ग्रुप थ्योरी दैट द kernels आर द नॉर्मल सब ग्रुप्स. एंड जो भी नॉर्मल होते हैं आप उसको हमेशा किसी ना किसी होमोमॉर्फिज्म की कर्नल बना सकते हैं. सो दिस कर्नल इज अ नॉर्मल सब ग्रुप ऑफ जी. नाउ वी नीड टू फाइंड द ऑर्डर ऑफ जी बाई एच. वी नो दैट दिस जी बाई एच इज आइसोमॉर्फिक टू एफ ऑफ जी बाई फंडामेंटल थ्योरम ऑफ होमोमॉर्फिज्म. सो ऑर्डर ऑफ एफ ऑफ जी इज सेम एज ऑर्डर ऑफ एफ जी. तो आपके ऑर्डर ऑफ एफ जी यानी कि आपकी रेंज में कितने एलिमेंट आएंगे, आपके पास रेंज में आप ओमेगा को वेरी करा सकते हो. तो इस ओमेगा के पास कहाँ से चॉइस है, जो आपका ओमेगा है वो आपका इस एफ सेट से आ रहा है. तो इस एफ सेट के पास 2020 एलिमेंट है. सो दिस ऑर्डर ऑफ एफ जी इज सेम एज कार्डिनलिटी ऑफ योर एफ, क्योंकि इस ओमेगा के पास चॉइसेस जो है वो कैपिटल एफ से आ रही है. सो अगेन वी हैव एग्जैक्टली 2020 चॉइसेस फॉर दिस ओमेगा. सो कार्डिनलिटी ऑफ जी बाई एच इज 2020. सो दिस इज वन एग्जाम्पल हेयर दिस जी इज अनकाउंटेबल एच इज अनकाउंटेबल बट योर को सेट दैट इज जी बाई एच ग्रुप इज ऑफ फाइनाइट ऑर्डर. तो दिस इज ऑल्सो पॉसिबल, अगर आपका जी काउंटेबल अनकाउंटेबल है एच अनकाउंटेबल है तो जी बाई एच मे बी ऑफ फाइनाइट ऑर्डर. सो दिस क्वेश्चन इज अगेन अ वेरी गुड क्वेश्चन. अगर आप इसको कॉन्सेप्चुअली करेंगे तो इट टेक्स टाइम, बट एग्जाम में करने के लिए आप इसको जो नॉर्मल तरीका है वहां से भी अटेम्प्ट कर सकते थे. नाउ लेट अस कम टू द क्वेश्चन ऑफ एनएटी पार्ट, न्यूमेरिकल आंसर टाइप. लेट फाइव इज अ मैपिंग डिफाइन फ्रॉम एस थ्री टू एस वन. एस थ्री यू ऑल नो दैट द कलेक्शन ऑफ ऑल वन वन ऑन टू फंक्शन डिफाइंड ऑन थ्री सिंबल दैट इज 1, 2, 3 या कोई भी आप तीन सिंबल मान सकते हैं ए वन ए टू ए थ्री. एंड एस वन यू नो दैट द यूनिट सर्कल वी हैव जस्ट डिस्कस्ड प्रीवियसली. तो आपका एस वन गिवन था कलेक्शन ऑफ ऑल कॉम्प्लेक्स नंबर सच दैट मॉड ऑफ जेड इज 1.
सो दिस इज यूनिट सर्कल. अगर आप इसका कॉम्प्लेक्स प्लेन पे रिप्रेजेंटेशन देखेंगे तो मॉडुलस वैल्यू आप 1 कर दीजिए. आप थीटा को कैसे भी वेरी कर सकते हैं, यानी कि आप ओरिजिन से मॉडुलस डिस्टेंस 1 बना लीजिए एंड थीटा को किसी भी डिग्री से वेरी कर सकते हैं. सो थीटा इज आर्बिट्री. सो दिस इज योर एस वन यूनिट सर्कल. लेट फाई इज अ मैपिंग डिफाइंड फ्रॉम एस थ्री टू एस वन बी अ नॉन ट्रिवियल नॉन इंजेक्टिव ग्रुप होमोमॉर्फिज्म. फाई इज एस थ्री टू एस वन, दिस इज नॉन ट्रिवियल एंड नॉन इंजेक्टिव एंड अ ग्रुप होमोमॉर्फिज्म. देन द नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन द कर्नल ऑफ फाई. आपको कर्नल में एलिमेंट निकालने हैं. आपको पता है जो कर्नल्स होती हैं किसी भी होमोमॉर्फिज्म की वो हमेशा नॉर्मल सब ग्रुप बनती हैं, नॉर्मल सब ग्रुप्स ऑफ द डोमेन ग्रुप. अब S3 के पास तीन नॉर्मल सब ग्रुप होते हैं, एक आइडेंटिटी सब ग्रुप, एक A3 सब ग्रुप और एक S3 itself. बट अगर आपने कर्नल को आइडेंटिटी पिक करा, सो अभी हमने डिस्कस करा था, इफ वी हैव एनी होमोमॉर्फिज्म एंड द कर्नल इज आइडेंटिटी इफ एंड ओनली द मैपिंग इज 1-1, बट दे हैव गिवन दैट दिस मैपिंग इज नॉन इंजेक्टिव. इंजेक्टिव मीन्स 1-1. सो अगर आपने कर्नल को आइडेंटिटी पिक करा देन योर मैपिंग इज गोइंग टू बी 1-1, बट दे आर सेइंग फॉर नॉन इंजेक्टिव मैप. सो यू कैन नॉट चूज कर्नल टू बी आइडेंटिटी. इफ यू पिक एस थ्री टू बी योर कर्नल, यानी कि आपने जो कर्नल है वो पूरा का पूरा ग्रुप मान लिया. कर्नल में वो सारे एलिमेंट आते हैं जो मैपिंग के अंडर आइडेंटिटी पर मैप होते हैं. तो अगर आपने ये कर्नल को मान लिया तो आपके पास मैपिंग क्या बनेगी. से इफ कर्नल ऑफ फाई इज एस थ्री, दैट मीन्स जो कर्नल होती है वो हमेशा आइडेंटिटी पर मैप होती है. एंड अगर आपकी मैपिंग ऐसी है कि पूरा का पूरा ग्रुप ही आपका आइडेंटिटी पर मैप पूरा है तो आप उसको बोलते हो ट्रिवियल होमोमॉर्फिज्म, बट दे हैव गिवन द नॉन ट्रिवियल वन. सो यू कैन नॉट चूज योर कर्नल टू बी एस थ्री. सो द ओनली पॉसिबिलिटी फॉर कर्नल इज टू बी ए थ्री एंड द कार्डिनलिटी ऑफ ए थ्री इज फैक्टोरियल 3/2. सो दैट इज एग्जैक्टली 3. सो द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज 3. दिस इज न्यूमेरिकल आंसर टाइप क्वेश्चन एंड इज ऑफ 1 mark. Let us come to the last question. This question is of 2 marks. Suppose that G is a group of order 57. Order of G is 57, which is not cyclic. So we have given this group is non-cyclic. If G contains a unique subgroup H of order 19, then for any G which is not in H, an order of G is, see they have given that G contains unique subgroup H of order 19. अगर आप लोगों ने साइलो पढ़ी है तो इस क्वेश्चन को करने में हार्डली 10 सेकंड लगेंगे, बट अगर साइलो नहीं पढ़ी है तो भी इस क्वेश्चन को करने में 10 से 15 सेकंड लगेंगे, ज़्यादा चीज़ें नहीं लगेंगी. जी कंटेन्स अ यूनिक सब ग्रुप एच ऑफ ऑर्डर 19. देन दे आर आस्किंग फॉर एनी जी विच इज नॉट इन एच, ऑर्डर ऑफ जी. वी नो दैट बाय लैग्रांजी थ्योरम ऑर्डर ऑफ एलिमेंट डिवाइड्स ऑर्डर ऑफ ग्रुप एंड ऑर्डर ऑफ ग्रुप इज 57. सो 57 के सारे डिविजर फाइंड कर सकते हैं. सो ऑर्डर ऑफ जी मे बी 1, मे बी 3, मे बी 19 एंड मे बी 57. सी बट जी इज नॉट इन एच. जो एच है ऑर्डर ऑफ एच इज 19 एंड 19 इज प्राइम. तो एच के अंदर जितने भी एलिमेंट होंगे वो सारे के सारे ऑर्डर 1 के और ऑर्डर 19 के होंगे, क्योंकि एच सब ग्रुप है तो आइडेंटिटी कंटेन करेगा. तो जो जी होगा तो आपका एच का मेंबर नहीं है, यानी कि आप जी को आइडेंटिटी पिक नहीं कर सकते. अगर जी आइडेंटिटी नहीं है तो ऑर्डर 1 नहीं हो सकता, क्योंकि आइडेंटिटी इज द ओनली एलिमेंट हुज ऑर्डर इज 1. बट जी इज इन, जी इज नॉट इन एच, तो आप जी को कभी भी आइडेंटिटी पिक नहीं कर सकते. एंड ऑर्डर एच, ऑर्डर ऑफ एच इज 19 एंड देयर एग्जिस्ट यूनिक सब ग्रुप ऑफ ऑर्डर 19, यानी कि 19 ऑर्डर के जितने भी एलिमेंट है वो एच के अंदर आ जाएंगे. तो आप जी को कभी भी 19 ऑर्डर का एलिमेंट पिक नहीं कर सकते, क्योंकि 19 ऑर्डर का एलिमेंट पिक करेंगे तो वो हमेशा एच के अंदर आ जाएगा. अगेन दिस ग्रुप इज नॉन साइक्लिक.
any finite group is cyclic if and only if there exists some element whose order is same as exactly the order of group. Order of group is 57, but G is non-cyclic, so order of any element cannot be 57. अगर G non-cyclic है तो group के पास कोई भी ऐसा element नहीं मिलेगा जिसका order group के order के same होगा. So 19 is not possible, 57 is not possible, so only possibility is 3. So correct answer is answer 3. So इसका भी answer 3 है, इससे जो पहले discuss करा था उसका भी answer 3 है. Thanks for watching this video friends. If you have any doubt for any question, you can just comment or you can do WhatsApp on this number 8218203410. And for more information, you can visit our website mathematicalpathshala.com. Thank you, friends.